अस्सलाम वालेकुम। ये मिठा है जाली नाला नाला गरबिया मिठा बीमार है मिठा कहते हैं मिठा गुलामद है। ये हमारा खोरा कोठुआ मकान ये एला फोरा मरम्मत का जोड़ता चाहिए लिहाजा छत्ता चढ़ाना गरीब थर सो कहते हैं ढाता मेहरबानी बेस भी गवर्नमेंट पंजाब से और हुकूमत पाकिस्तान से इल्तजाएँ ये गरीब मदद भी का ब्रो गरीब आदमी चंद अरसा से बीमार हैं और कोई वसाइल छिनस्ते न मासूम चुख थी दाई खाए टेंट निशेरा साड़ टेंट निशेरा खपतगा कोठो गरीब यक्षन बचता कुल कोठो ड्राए था लिहाजा मेहरबानी भी था ब्रोस गरीबा का इमदाद खस का ब्रोस मेहरबानी अल्लाह हाफिज़।